अच्छी लगी। मुझे मत बनाओ, जानते हो मैं कितनी देर से तुम्हारा इंतजार कर रही थी। कहाँ थे इतनी देर तक? तुम मेरी प्यारी हो ना, नाराज मत हो। जब मैं आ रहा था तो पेड़ पर एक बड़ा सांप था। बड़ी मुश्किल से उसे बचा कर आया हूँ। ओह सांप, मुझे सांपों से डर लगता है। तुम्हें डर लगता है? मैं तो उसे बुद्धू बनाकर आ गया। क्या तुमने वो कहानी सुनी जहाँ मेरे दादाजी ने एक सांप को बुद्धू बनाया था? मैंने नहीं सुनी। कौन से सांप को बुद्धू बनाया और कैसे बुद्धू बनाया? मुझे प्लीज बताओ ना मिन्नू। तो फिर ध्यान से सुनो। बहुत बहुत दिनों की बात है जब मेरे दादा और दादी एक घने जंगल में, वही जो किंकरी जंगल के करीब है, एक पेड़ पर रहते थे। एक दिन मेरी दादी ने 4 अंडे दिए, सुंदर गोल सुनहरे अंडे। हाँ हाँ, हम उन्हें मीठा शहद और बढ़िया ताजे फल देकर ही बड़े करेंगे। देखा आपने? इन अंडों को देखा? कितने सुंदर लग रहे हैं ना? इनमें से जब बच्चे बाहर आएंगे तो वो भी सुंदर ही होंगे। उसी समय एक सांप झाड़ी में छुपा उनकी बातें सुन रहा था। मुझे उन अंडों को खाना होगा, बहुत ही स्वादिष्ट होंगे। एक दिन जब दादा और दादी खाने की तलाश में गए तो वो क्रूर सांप उनके घर गया और चारों अंडों को निगल गया। ओह, ये तो बुरा हुआ। उसके बाद चारों अंडों को निगल के सांप एक पेड़ के पास सो गया। अरे बाप रे, यहाँ तो हमारे अंडे नहीं हैं। लगता है सांप ने अंडे निगल लिए हैं। उसका फूला हुआ पेट तो देखो। बाप रे, देखा आपने? वहाँ पेड़ के पास एक सांप सो रहा है। कहीं उसने मेरे अंडों को तो नहीं देखा ना? हे ईश्वर, मेरे अंडे, मेरे बच्चे, मैं तो लुट गई, बर्बाद हो गई। दादी माँ को रोते हुए देखकर बेचारे दादा ने सांप से विनती की। मैं तुम्हें बहुत सा शहद और मीठे फल दूंगा। आप मेरे अंडे वापस दे दीजिए। चल फुट छुटंगू तोते, अगर मेरे सामने आंसू बहाता खड़ा रहा तो तुझे भी गुटक लूंगा। उस समय दादाजी को एक उपाय सूझा। अरे सांप भाई, इस तरह खा पी कर इतनी कड़ी धूप में पड़े रहोगे तो अपचन हो जाएगा। वहाँ कटहल के पेड़ की छांव में सो जाओ। ठीक है। दादाजी की बात सुनकर वो बुद्धू सांप जाकर कटहल के पेड़ की छांव में पसार कर सो गया। फिर दादाजी धीरे से उड़कर पेड़ पर गए और वहाँ जो बड़ा सा कटहल का फल था उसे अपनी चोंच से मार कर सांप के सर पर गिरा दिया। फल के गिरते ही सांप का सर कुचल गया। उसके बाद सांप के पेट से उन्होंने अपने अंडों को निकाला और तब मेरी माँ ने जन्म लिया। उस बुद्धू सर फिरे सांप को अच्छा सबक मिला। मिन्नू